वाह वाह, ओह वाह, अरे हटो, सुर मिल रहा है बराबर। हाँ, वाह वाह, नहीं नहीं, अब आओ आओ। भोजन के वक्त अगर छोटू भी हमारे साथ होता तो बहुत मजा आता। हटो। वैसे फूफा जी, हाँ, ये लाइन ले लेते हैं, आ जाता तो साथ में भोजन कर लेते। हाँ। रोलिंग। छोटू भी आ जाता तो साथ में भोजन कर लेते। हटो। वैसे फूफा जी, आप ऐसे टहलते हुए ही खाना खाते हैं क्या? भोजन के वक्त हम बहुत ही सख्त मेहनत करते हैं। हम लोग कहते हैं कि नहीं, लोग नहीं, ये आप ही कहते हैं। भोजन करते समय हम सख्त मेहनत से पीछे नहीं हटते। टहलते टहलते खाने से आदमी ज्यादा खा सकता है, क्योंकि खाना जल्दी पच जाता है। ये आपकी थॉट है। हाँ, नहीं, वर्ड टू वर्ड नहीं। भोजन करते वक्त हाँ। हम कड़ी मेहनत। क्या हो गया फोकस? तो फिर सर क्रॉस करेंगे। इधर का ये है, उधर का वो है। एक्शन आप करेंगे सर। हाँ, लाइन लाइन नहीं लेंगी। लाइन नहीं है मेरे को। हाँ चलेंगे तभी वो लाइन चलेगी ना। हटो। वैसे फूफा जी, आप ऐसे टहलते टहलते ही खाना खाते हैं? भोजन के वक्त है ना, हम सख्त मेहनत करते हैं। कहते हैं ना कि टहलते टहलते खाने से ना भोजन जल्दी पच जाता है, हजम हो जाता है और ज्यादा खाया जाता है, डाइजेस्ट भी जल्दी हो जाता है। समझे? या और समझाऊं डिटेल में? नहीं, कुछ और लेंगे? दाल? हाँ, सब्जी थोड़ी दे देना। सब्जी हिंदी में बोले हैं। नहीं, ठीक है। वैसे हमारे बाबूजी कहते हैं कि मेहनत से ना बिल्कुल घबराना नहीं चाहिए डरते डरते। हाँ। क्योंकि वो बाबूजी है और हम फूफा जी है, वो भी बरेली वाले हैं। वैसे हमें पता है कि हमारी तोंद जो है ना बहुत बाहर निकली हुई है, समझे ना, कि चौराहे तक फैली जा रही है। फिर भी हम रोटी की जगह सिर्फ चावल ही खाते हैं, क्योंकि समझे? ये और डिटेल में समझाएं, क्योंकि रोटी चबाने में ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है ना।